गाइस, क्या आपको पता है प्रशांत महासागर में दिखा यूएफओ? अगर आपको इसके बारे में जानना है तो आपको वीडियो अंत तक देखना पड़ेगा। एलियंस और आसमान में उड़ने वाले यूएफओ को लेकर दुनिया भर में तरह तरह के दावे किए जा रहे हैं। अब यूएफओ पर रिसर्च करने वाले एक शख्स के अनुसार पिछले 2 महीने से प्रशांत महासागर के ऊपर आसमान में उड़ने वाले यूएफओ को देखे जा रहे हैं। और साथ ही पायलटों ने कहा कि शुरुआत में इनकी संख्या केवल 3 थी, जो बाद में बढ़कर 7 हो गई थी। ये विमान पूरे 23 मिनट तक वहां उड़ान भरते रहा। ये सभी विमान 5 से 10 हजार फीट की ऊंचाई पर उड़ान भर रहे थे।